वाला ये क्या मिठाई खरीदा था और इसका ये ऐसा होता है, इसका ये इधर आधा खत्म हो चुका है, आधा है ये, इसको इधर में स्क्रैच करना पड़ेगा, जितना नंबर आएगा इधर से मैच होएगा तो आपको ये पैसा मिलेगा। बहुत सारा पैसा ले जा चुके हैं सब लोगों ने, और वो इधर इधर अंदर बहुत सारा मिठाई भी मिलेगा। ऐसा स्क्रैच करना पड़ेगा, 20 है 20 कति इसने, जितना नंबर आएगा इधर वो इधर से मैच हो गया तो नहीं 20 नहीं, इधर ये देखो 16 है 17 13 ये सब ले जा चुके हैं, देखो 20 नहीं इधर भी, और ये हो गया। और इसके अंदर भी कुछ मिलेगा, ये खोलो तो तुम, और ये भी मिलेगा इधर अंदर, ये क्या होगा इस इधर पैसा भी मिलेगा, टोल मिला टोल कि पैसा पाए थे यहाँ देख सकते हैं। इसका पैसा इतना ज़्यादा हो चुका है इधर, और ये पैसा भी ले जा चुके हैं। किसका 16 और ये 17 निकलेगा वो एकदम ही लकी होगा। ये देख सकते हैं सर पैसा भी निकला 100 रुपये, ये देख सकते हैं इतना ज़्यादा हमारे ग्राहक ने खरीदा, और इसके अंदर पैसा मिठाई भी मिलता है, इतना ज़्यादा हो गया मिठाई, और ये खिलौना भी इतना ज़्यादा हो गया। ये इतना बटा 1 2 3 4 5 इधर बहुत सारा फंसा, इसका 14 फंसा, 14 में क्या था, 14 में था 5 रुपये यहाँ फंसाया। को भी चाहिए तो बोल सकते हैं मुझको, है ना, ऐसा ऐसा ब्लेड जैसा फंसाने भी सकते हो, ऐसा ये घुमाना पड़ेगा इधर घुमेगा, ऐसा बहुत ही अच्छा है ना। देख्न सक्नुहुन्छ एकदम होइन 17 नम्बर आइसकेको छ। 17 नम्बरमा तपाईँको यहाँ के पाउँछ भन्दा चाहिँ 10 रुपियाँ पायो, 6 रुपियाँ हालेर 10 रुपियाँ जित्नु भन्छ तपाईँहरू पनि आउनुहोस् है। वो टोल भाइ बहिनी तपाईँले के आसमा चाहिँ होइन एकदमै आज चाहिँ अब यो टोलको चाहिँ हाम्रो हुन्छ एकदम खेला होइन।